ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਟ੍ਰਾਇੰਗਲ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁਣ ਦਿਖ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਐਵੇਂ ਦੀ ਟ੍ਰਾਇੰਗਲ ਕੋਰਲ ਡਰਾ 'ਚ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆਂ ਆਈ ਵਿਲ ਬਿਗਿਨ ਵਿਦ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਸਰਕਲ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਕੰਟਰੋਲ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹੋਲਡ ਰੱਖ ਕੇ ਜਦੋਂ ਸਰਕਲ ਡਰਾ ਕਰਾਂਗੇ ਜਾਂ ਐਲਿਪਸ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਕੰਪਲੀਟ ਯਾਨੀ ਕਿ ਫੁੱਲ ਸਰਕਲ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸਾਈਜ਼ ਇਹਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੱਡਾ ਕਰ ਲਈਏ ਤਾਂ ਕਿ ਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਅੱਗੋਂ ਸਕੇਲਿੰਗ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕੀਏ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਾਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਪੁਆਇੰਟ ਵੀ ਲਗਾਉਣੇ ਆ, ਸਕੇਲਿੰਗ ਵੀ ਕਰਨੀ ਆ। ਅਲਾਓ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸਰਕਲ ਬਣ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹਾਫ ਕਰਨਾ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਡੀ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਹਾਫ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੇਪ ਟੂਲ 'ਤੇ ਗਿਆ, ਇਹਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਦੱਬ ਗਏ ਇਹਨੂੰ ਵੀ। ਇੱਥੇ ਜ਼ੀਰੋ 'ਤੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਐਂ ਕਰੀਏ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਘੱਟਦੇ ਘੱਟਦੇ ਇੱਥੇ ਆਹ ਜ਼ੀਰੋ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਐਂਗਲ ਹੈ ਇਹ 180 ਹੈ। ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਡੀ ਬਣਾ ਲਈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਅੱਧਾ ਸਰਕਲ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਰਕਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਸਟੇਟਸ ਬਾਰ ਦੇਖੋਗੇ ਸਟੇਟਸ ਬਾਰ 'ਚ ਨੀਚੇ, ਦੋ ਮਿੰਟ ਜੀ, ਸਟੇਟਸ ਬਾਰ 'ਚ ਨੀਚੇ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਐਲਿਪਸ ਫਰੋਮ 0 to 180 degrees, ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ੀਰੋ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਵਧਦੇ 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 180 degrees ਤੱਕ ਚਲੇ ਗਏ। ਆਹ ਲਾਈਨ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ ਕਿ ਇੱਕ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰੋਂ ਡੀ ਚੈੱਕ ਕਰੀਏ ਕਿ ਇੱਕ ਆਹ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਮਾਊਸ ਨੂੰ ਹਿਲਾ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਇੱਕ ਡੰਡੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਡੰਡੀ ਲਗਾਉਣੀ ਹੈ, ਫਿਰ 10 'ਤੇ ਅਗਲੀ ਡੰਡੀ, ਫਿਰ ਅਗਲੇ 10 'ਤੇ ਅਗਲੀ ਡੰਡੀ। ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਬਹੁਤ ਬਰੀਕ ਬਰੀਕ ਪੁਆਇੰਟ ਵੀ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਚਲੋ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਡੰਡੀ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਪੁਆਇੰਟ ਬਣਾਈਏ ਤਾਂ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਬਣਾਉ ਤਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਲੋੜ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਡੰਡੀ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਡੰਡੀ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਟੇਟ ਲਾਈਨ ਲੈ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਸਟੇਟ ਲਾਈਨ ਕਿਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਡਰਾ ਕਰ ਲਈ, ਕਲਿੱਕ ਅਗੇਨ ਕੰਟਰੋਲ ਦੱਬ ਕੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕਲਿੱਕ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸਟੇਟ ਲਾਈਨ ਬਣ ਗਈ 0 degrees ਦੇ ਉੱਤੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਲਾਈਨ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਥਾਂ ਮਾਊਸ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਆ ਗਈ ਹੋਵੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਕੁਛ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਫਰਕ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਵੱਡਾ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਵੀ ਆ ਗਈ, ਬਟ ਮੇ ਬੀ ਫਰੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਫਰਕ ਹੋਵੇ। ਇਹਨੂੰ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਲਾਈਨ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਸੇਧ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਅਤੇ ਇਹ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅਲਾਈਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਲਾਈਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਮਾਂਡ ਹੈ ਅਰੇਂਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਓ, ਅਲਾਈਨ ਐਂਡ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟ 'ਚ ਜਾਓ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬਾਟਮਸ, ਅਲਾਈਨ ਬਾਟਮਸ ਕਹਿ ਦਈਏ ਤਾਂ ਬਾਟਮ ਇੱਕ ਸੇਧ 'ਚ ਆ ਜਾਣਗੇ। ਜਸਟ ਕਲਿੱਕ, ਬਾਟਮ ਇੱਕ ਸੇਧ 'ਚ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਆ ਗਈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਸ਼ੇਪ, ਅੱਧ ਸਰਕਲ ਹਾਫ ਸਰਕਲ ਉਹ, ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਹੈ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਦਾ ਬਾਟਮ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਸੇਮ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੈ। ਠੀਕ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੱਕ ਸਕੇਲ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਡੰਡੀ, ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਕਰ ਲਈਏ। ਕੀ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਅਤੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਦੇ ਲੈਫਟ, ਦੋਹਾਂ ਦੇ ਲੈਫਟ ਵੀ ਆਪਾਂ ਅਲਾਈਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਡੰਡੀ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਊਗੀ। ਯੈਸ, ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਰੇਂਜ 'ਚ ਜਾ ਕੇ, ਅਲਾਈਨ ਐਂਡ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਜਾ ਕੇ, ਅਲਾਈਨ ਰਾਈਟ, ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਇਹ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਚਲੇਗੀ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਡੰਡੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਡੰਡੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਡੰਡੀ ਦਾ ਕਲਰ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਜੂਗੀ ਡੰਡੀ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਡੰਡੀ ਦਾ ਕਲਰ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਹ ਆਊਟਲਾਈਨ ਟੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਆਊਟਲਾਈਨ ਕਲਰ ਡਾਇਲੋਗ ਬਾਕਸ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਆਊਟਲਾਈਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਲਾਈਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਲਰ ਹੈ ਉਹ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਇੱਥੋਂ ਮੰਨ ਲਓ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕਰਤਾ ਰੈੱਡ, ਓਕੇ ਕਰਤਾ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਆਊਟਲਾਈਨ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕਲਰ ਰੈੱਡ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਆਊਟਲਾਈਨ ਅਤੇ ਇੱਧਰੋਂ ਇਹ ਸਰਕਲ, ਆਪਾਂ ਇਹ ਆਊਟਲਾਈਨ ਨੂੰ ਸਰਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਰੋਟੇਟ ਕਰਨਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਾਊਸ ਉੱਪਰ ਲਗਾਇਆ ਇੱਥੇ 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 ਇਹਦੇ ਅਲੋਂਗ। ਤੋ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਲਾਈਨ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੋਟੇਟ ਕਰਨਾ ਆ, ਰੋਟੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਐਂਗਲ ਹੈ
ਉਹ ਆ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਆ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇਹਦਾ ਐਂਗਲ ਉਹ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਸਰਕਲ ਦਾ ਆ ਸੈਂਟਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ, ਆ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ। ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਛੋਟਾ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਹੂੰਗਾ, ਡੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਚਕਾਰ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਡੀ ਦਾ ਹੇਠਲਾ ਵਿਚਕਾਰਲਾ ਪਾਰਟ, ਉਹਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਨੋਟ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਡੀ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਆ, ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੋਂ ਆ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਤੇ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਾ ਟ੍ਰਾਂਸਫੋਰਮੇਸ਼ਨ 'ਚ। ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡੋਕਰ ਵਿੰਡੋ, ਇਹ ਜੇ ਨਾ ਆਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਅਰੇਂਜ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਟ੍ਰਾਂਸਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਮਾਂਡ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਜਾਂ ਇਹਦੀ ਸ਼ਾਰਟਕੱਟ ਕੀ ਲਿਖੀਏ ਜਾਂ ਆਲਟ ਐਫ 7 ਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਵਿੰਡੋ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਤੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਰਿਲੇਟਿਵ ਨੂੰ ਆਫ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਐਬਸੋਲਿਊਟ ਹੋ ਜੂਗਾ। ਐਬਸੋਲਿਊਟ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਰ ਲਿਆ ਔਨ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਆ 188.503 189.787 ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਡੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰ ਆ ਉਹਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦਾ ਆਹ ਬੋਟਮ ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪਤਾ ਲੱਗੇ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੋਟਮ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕਲਿੱਕ ਕੀਤਾ, ਨਾਓ ਬੋਟਮ ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ ਆ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਆ ਗਈ। ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਸਮਵੇਅਰ ਨੋਟ ਕਰ ਲਵਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਜਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਲਈ ਜੀ ਨੋਟ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰ ਲਈ 188.503 ਹੈ ਨਾ, ਕਿਤੇ ਨੋਟ ਕਰ ਲਾ, ਫਟਾਫਟ ਨੋਟ ਕਰ ਲਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਨੀ ਰਾਊਂਡ ਫਿਗਰ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ ਪਊਗਾ। ਐਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਆਲਾ ਪੈਨ ਨੋਟ ਕਰਿਓ 188.503 ਇਹ ਐਚ ਹੈ, ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ 150.128 ਐਗਜੈਕਟਲੀ, ਇਹ ਐਮ ਐਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੋਂ ਪੁਆਇੰਟਾਂ 'ਚ ਪਾਇਆ ਆ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨ ਲੂੰਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰ ਲਈ ਹੈ, ਇਹ ਡੀ ਮਤਲਬ ਹਾਫ ਸਰਕਲ ਦੇ ਲੋਅਰ ਬਾਟਮ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰੂੰਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਲਿੱਕ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਲਾਈਨ ਚੂਜ਼ ਹੋ ਗਈ। ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਂਗਲ ਆਫ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਰੋਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਗਿਆ, ਰੋਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਗਿਆ, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰ ਆਫ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਭਰੂੰਗਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਸੈਂਟਰ ਆਫ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਲਿਖੀ ਸੀਗੀ ਕਿੰਨੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀਗੀ, ਉਹ 180.503 ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ। ਤੋ ਵਰਟੀਕਲ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਗਲਤ ਹੈ ਕੁਛ, ਹੈ ਚਲੋ 188.503 ਠੀਕ ਹੈ। ਤੋ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰ ਆਫ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਪੁਆਇੰਟ ਉਹੀ ਲੈ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਡੀ ਦਾ ਸੈਂਟਰ ਹੈ, ਡੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਸੈਂਟਰ ਆਫ ਦੀ ਸਰਕਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਰੋਟੇਟ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਕਿੰਨੇ ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ 10 ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ ਰੋਟੇਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਜੇ ਮੈਂ 10 ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ ਰੋਟੇਟ ਕਰਕੇ ਅਪਲਾਈ ਨਾ ਕਰਾਂ, ਅਪਲਾਈ ਨੂੰ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਰਹੇ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵਾਂ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ 10-10 ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਦੇਈ ਗਿਆ, ਛੋਟਾ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓਗੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਅਪਲਾਈ ਟੂ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਕਰੀ ਜਾ ਰਿਹਾ, 10-10 ਡਿਗਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਸਕੇਲ ਬਣੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਆ ਇੱਥੇ ਲਾਸਟ, ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਹੋ ਗਿਆ 10 ਡਿਗਰੀ ਦਾ, ਆ 20 ਡਿਗਰੀ ਦਾ, 30 ਦਾ 40 ਦਾ 50 ਦਾ 60 ਦਾ 70 ਦਾ 80 ਦਾ 90 ਦਾ 100 ਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਲਾਸਟ ਵਾਲਾ ਪੁਆਇੰਟ 180 ਦੇ ਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਹੋਰ ਲਾਉਣੇ ਹੋਣ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਪੁਆਇੰਟ ਥੋੜ੍ਹੀ ਛੋਟੀ ਲਾਈਨ ਮੈਂ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਘਟਾ ਲਵਾਂ, ਇੱਦਾਂ ਇੱਧਰੋਂ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਸਾਈਜ਼ ਘਟਾ ਲਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਨਾ, ਯਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਲਾਈਨ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦੀ ਘੱਟ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਲੈਂਥ, ਵਿਡਥ ਘੱਟ ਗਈ ਹੈ ਇਹਦੀ। ਅਗਲੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ 5 ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ ਅਗਰ ਕਰ ਲਵਾਂ ਅਪਲਾਈ ਟੂ ਡੁਪਲੀਕੇਟ, ਤਾਂ 5 ਡਿਗਰੀ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਆ ਜਾਊਗੀ, ਹੈ ਉਹ 10 ਸੀ, ਇਹ 5 ਡਿਗਰੀ ਹੈ, ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਹੋਣਾ ਸੀ ਨਾ। ਮੈਂ ਕੀ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਹਾਂ,
दो मिनट, इहदा जिहड़ा सेंटर ऑफ रोटेशन है वह गलत हो गया, सेंटर ऑफ रोटेशन वो भी चेंज हो गया। इहदा सेंटर ऑफ रोटेशन मैं उही करना जिहड़ा पहला कीता सीगा 188.503 निचला उही है, ठीक है। हुण अप्लाई टू डुप्लीकेट करते हैं, अद्धे पहुँचते आ गए, पाँच डिग्री पाँच दे आ गया, फिर पाँच दे, इत्थे तां लोड नहीं सी लाउण दी, तो इहनू मैं अप्लाई कल्ला कर देना, अप्लाई टू डुप्लीकेट नहीं करूँगा ना, अप्लाई कल्ला तां कि यही उपर चल जाए। हुण मैं अगला भी अप्लाई टू डुप्लीकेट करूँगा, एक बार अप्लाई टू डुप्लीकेट, या मैं ए करा इतों 10-10 डिग्री ते ले जाऊँगा ना, हाँ 10-10 डिग्री ते, 10 डिग्री ते ले जाऊँगा, तो अपने आप ही अप्लाई टू डुप्लीकेट करना रहूँगा, विचाले विचाले जाई जा रहे हैं। ये 5-5 डिग्री वाले पॉइंट जड़े ने वह बन रहे हैं। आई होप यू अंडरस्टैंड, ठीक है। तो क्या नंबर है? नहीं, मैं कॉल कर रहा। हुण आपां इहदे च स्केल लिखते हैं, जिवें कि इत्थे लिखिए 10, इत्थे 20, इत्थे 30, इत्थे 40, इदां। उहदे वास्ते मैं की करन लग्गिआ, एक वारी मैं टैक्सट टूल नूं यूज़ करके किते 10 लिख दिंदा आ। ये 10 नूं मैं अपने हिसाब नाल जिवें चाहीदा उवें इत्थे एक वारी टका लैंदे आ, इहनूं क्लिक करके इहदी जिहड़ी रोटेशन है इह पहलां 0 ते कर लैंदा, ऐन 0 दे उत्ते 2 मिनट जी। मैं इहनूं दुबारा डिलीट करदा या अंडू कर सकता सी, मैं इहनूं दुबारा दी 10 टाइप कर लिया। इहदा जिहड़ा रोटेशन है, या इहनूं ऐन 90 डिग्री ते आ लै लैंदा, इत्थे 90 लिखांगे कोई गल नहीं, बाद च मॉडिफाई करना ही करना है, सारे नूं बदलना पऊगा। यह 90 डिग्री वाला इत्थे आपां 10 लिख लिया। हुण मैं यह चाहूँगा कि इस तों इदां इधर 10-10 डिग्री ते यह रोटेट होवे, जिवें पहलां रोटेट कीता उदां ही। इहदा भी सेंटर ऑफ रोटेशन आही रखना पऊगा, तां ही उहदे नाल रोटेट होगा ना। तां इहदा जिहड़ा सेंटर ऑफ रोटेशन आ, तुसीं पहलां नोट कीता ही होया, सेंटर ऑफ रोटेशन एच तां ई है पहलां, मेरे ख्याल च 188.503 इत्थे इहनूं एग्जैक्टली 503 कर लिया, 150.128। इहदा मतलब मैं हुण इह गल कहती इह गलत हो गया, मैं रोटेशन ते खड़ा हाँ जी, एक मिनट, रिलेटिव ऑफ है, उपला फिगर ठीक है, हिटली फिगर किन्नी है, दरा बोलियो 158। अच्छा, इत्थे मैं 503 करता लिखता। हुण मैं अप्लाई टू डुप्लीकेट करूँगा, ये ऐं रहूगा, एंगल 10 डिग्री कीता ही होया, अप्लाई टू डुप्लीकेट करन नाल ये चेंज हो गया। करी गए हर एक थां दे उत्ते ये नंबर आई गए, लास्ट ते लिखण दी लोड़ नहीं है। देखो आ डी च लास्ट ते हैगा कदे, हाँ डी इन्होंने थोड़ी थले की हुई है, ठीक है, रख लेने इनू भी। तो इस तरह ही इनू दुबारा भी किया क्लिक, हुण आपां माइनस कर लीए, आ जिहड़ा पॉइंट है ना इनू माइनस 10 कर लीए, तो फिर आपां अप्लाई टू डुप्लीकेट करते हैं, तो ये इधर नूं आउण लगे। मैं थोड़ा जिहा फॉन्ट छोटा कर लैंदा तां चंगा सी, चलो कोई गल नहीं, ठीक है। जे आपां दुबारा ट्राई करांगे तां आपां हुण फॉन्ट नूं थोड़ा छोटा भी कर सकते हैं, इत्थे कर देने 0। इहनूं ना एक काम होर करना चाहीदा सी, पहलां नहीं कीता, जदों मैं ये टैक्सट जिवें इत्थे लिखिया, इहदी जिहड़ी अलाइनमेंट है ये मैनूं चाहीदी सी सेंटर 'च कर लैणी। सेंटर दा मतलब है जे 10 है तां वी, जे 180 तां वी, वह अपने अपनी जिहड़ी पोजिशन है उहदी सेंटर 'च आ जाणा सी उहने। हुण इह सेंटर 'च नहीं है, बाय डिफॉल्ट लैफ्ट है, थोड़ा जिहा फर्क पै जूगा वी इह लैफ्ट ते रहि गई, या मैं हुण कल्ली कल्ली नूं सेंटर करना करूँगा, नहीं तां जे मैं कॉपी कीता हुंदा पहली सेंटर सीगी, बाकी भी सेंटर सेंटर 'च हो जाणी सीगी, इह इक मेरे तों कमी रहि गई। यस, मैं हुण वी इहनूं कर सकदा सेंटर 'च, इस तरह दी कोई गल नहीं, जिवें है ना इहनूं मैं इत्थे हुण सेंटर 'च कर लवां, इह सेंटर 'च
हैं, सेंटर का मतलब ये थोड़ी सी गा, एक मिनट मैं मान लो आ 10 है, 0 को आ 10 सिलेक्ट किया, ये जी अलाइनमेंट है इनू मैं सेंटर च करा, कोई फर्क पिया? अच्छा मैं अंडो ही करना चाहिए था, यानी कि पहला सेंटर च किया हूँ फिर वो पोजिशन यदा सेंटर पॉइंट उत्थे लिया, अपने अपने लैफ्ट पॉइंट उत्थे रखा हुआ, मतलब जो असी उसकी पोजिशन सेंड की ना उत्ते पोजिशन का, हाँ उस वेले की पोजिशन का सेंटर उत्थे सी मैच कर गया, बट उसकी अलाइनमेंट लैफ्ट है, गलती हो गई है, हुण इहनू ठीक करना मुश्किल है, द्वारा बना लाँगे हो जाऊगा ठीक, क्योंकि निकड़ मेहनत की है, ट्रिक लगाए ने, इत्थे आपां 10 लिखता, इत्थे आपां 20 लिखना है, ये आपां चेंज करके 20 लिख दें। ये मैं चेंज किवें कर रहा, जिवें आ 10 है ना, इनू मैं क्लिक किया, उस तो बाद मैं आ ए आला टूल है, इनू क्लिक किया तो कर्सर आ जाता है, इत्थे मैं इनू कट के 30 कर लिया। इदां ही अगला ऑब्जेक्ट है, इनू मैं क्लिक किया, सिलेक्ट हो गया, ए टूल पहले ही होया है इसलिए कर्सर विच आपे आ गया, इत्थे आपां 40 कर दें। इदां ही इनू क्लिक किया, इहदे विच कर्सर आ गया, इनू आपां 50 कर दें, यानी ये अलग अलग ऑब्जेक्ट ने। इस तरह इनू क्लिक किया, इहदे विच कर्सर आ गया, इनू आपां 60 करता। ये टैक्सट ऑब्जेक्ट के आपां बाद विच वी करसर लिया के टैक्सट नू एडिट कर सकते हैं, करैक्टर्स चेंज कर सकते हैं। फॉन्ट वड्डे ने पता लग गया, आपां दोबारा कर लाँगे, फॉन्ट छोटे कर लाँगे, तो सेंटर च पहले कर लाँगे तो यह सही हो जाना सी। इज इट क्लियर? हुण इहदे ते एक बॉक्स होर लगाउणा, जिवें ना आ डी है, डी दे उत्ते इन्होंने थल्ले नूं एक वड्डा सारा थोड़ा जिहा वड्डा बॉक्स लाया, यानी कि की कीता होया एक मैं की करूँगा आ जिहड़ी जिहड़ी इहदे उत्ते एक इदां दी डी होर बनूगी जिहदा हेठां नूं वड्डा होगा, उदे वास्ते मेरे को तरीका यह है कि मैं एक रैक्टेंगल बना के वो रैक्टेंगल ये जोड़ दूँगा, मैं नाले थोड़ा कमांड समझा दूँगा, एक होर आ रैक्टेंगल बनाई सीधी थले नूं, हाँ छोटी जी रैक्टेंगल बना ली, यानी कि डी नूं थल्यों थोड़ा जिहा वधा लिया, उसका बेस वधा लिया, डी तो उपर उपर ही हर सर्कल, ये थोड़ा थले नूं वधा लिया जिथों आप पकड़ सकी, जिथों आप मिला सकी, उस वास्ते हो गया। हुण इहदी जिहड़ी जिहड़ी आ डी है इहदी विड्थ किन्नी है, इहदा पोजिशन साइज साइज़ ते आ दो, साइज़ ते आ गए, इहदी विड्थ हैगी 158.633, ये होरिजेंटली इहदी विड्थ है। मैं इहदी विड्थ नूं कॉपी कर लिया, तुसीं नोट कर लिया तां वी ठीक है, कॉपी कर लिया, जिन्नी विड्थ इहदी है बिल कुल उन्नी ही विड्थ मैं आ रैक्टेंगल दी कर देनी है, थोड़ी वड्डी है ना, कंट्रोल वी पेस्ट करता, अप्लाई करता तो इहदी विड्थ वी बराबर होगी, तो एन लाइन दा नाल लाइन टकरगी, किन्नी टकरी? नहीं टकरी होगी, आपां इह करांगे ना आ डी नूं ते आ रैक्टेंगल नूं, इहनां नूं आपां लैफ्ट तों या राइट तों अलाइन कर देने हैं, जे लैफ्ट तों अलाइन करांगे राइट तों आपे अलाइन हो जाऊ, क्योंकि विड्थ बराबर है। तो शॉर्टकट की भी दसदा, एल है, एल दबांगे तो लैफ्ट तो अलाइन होंगे, देखो ये ना अरेंज विच अलाइन च जाके आप बटन चलता था नहीं, क्योंकि आप एक सिलेक्ट किया, दोनों ऑब्जेक्ट इकट्ठे सिलेक्ट करने हैं, तो एक डी नू सिलेक्ट कर लिया जाए और नाल ही आ रैक्टेंगल नू शिफ्ट दब के क्लिक करन ते सिलेक्ट हो गया। हुण एल दबना है, पर मैं तुहानू एक वारी कमांड दिखाउंदा, अरेंज च जाके अलाइन एंड डिस्ट्रीब्यूट, आ अलाइन लैफ्ट वास्ते एल है, हुण तां उपर कमांड गए हुए क्लिक कर दिंदा, ऊं आपां शॉर्टकट कला एल दबण ते भी या आर दबांगे तो राइट तो लाइन होगी, जे लैफ्ट तो लाइन होगी राइट तो आपे हो जाने, क्योंकि दोनों की विड्थ बराबर है, क्लिक कर दें बिल्कुल अलाइंड होगी। यह की होया, हल्की जी डी मूव हुई है, ना कि रैक्टेंगल, गलत हो गया ना, डी हल्की जी जिन्ना भी फर्क पै ना डी नू फर्क पै गया, मैनू लगता डी मूव हुई है, मैं अंडू करना एक मिनट, पहला गुलियां दा मैं पहला आ सिलेक्ट करूँगा आ वाला, फिर मैं डी करूँगा, तो डी एक थोड़ा फर्क है, जिन्हों पहला सिलेक्ट करांगे वह मूव होगा या वो मुताबिक दूजा मूव होगा, एक ने मूव होना एक ने स्टेबल रहना है, मैं इवें करना एक मिनट,
मान लो मैं इनू इत्थे ले गया, दूर ले गया, है तो दोनों बराबर, एक तो इनू मैं दोनों नू दोहां नू पहला मैं आ ऑब्जेक्ट नू चक के उत्तर नाल ले जाइए, इस तरह नाल ले जाने, हाल इनू मैं नाल ऐदा ही ले गया। हुण मैं इनू सिलेक्ट कर लिया, नाले मैं डी नू सिलेक्ट कर लिया, हुण कमांड देन लग्या मैं अरेंज जाके, चाहे एल कर दो बस, एल दबिया, जिन्हें जिन्हों पहला सिलेक्ट करते हैं वह मूव होंगे आ, दूजी वाला उत्थे ही रह जाता है। तो पहली बार पिछले केस में की किया डी नू पहला सिलेक्ट किया, डी मूव हो गई थी, मैं चाहना डी ना मूव, क्योंकि डी नाल सारी स्केल मूव होनी है, सारे नंबर मूव होने हैं, तो यह एक डी बन गई। हुण एक छोटा जिहा काम होर तौर तो कराया जाए, जिदा तुसीं आ देखो डी है, आ डी दे उत्ते इदां लाइन लगी हुई है, एक दूजी आ विच कार लेना छड्ड दो, हले लगा भी सकते हैं, यह आपां नूं जरूरत नहीं है, आपां हर दस दस डिग्री उत्ते इदां लाइना लगाउणियां ने, आ वालियां ये लाइना तुसीं किदां लगाओगे, कंट्रोल जिवें इत्थे दिख नहीं रहा ना, कंट्रोल डबल्यू दब दो, रिफ्रैश हो जाता है, ये लाइन तुसीं किवें लगाओगे, जिवें आ लाइन लंबी करनी है, मान लो किवें लगाई है, आपां लंबी भी नहीं करनी, इत्थों नवीं लगाउणियां ने, तां बोलो तां जरा किवें मैं की करां, वर्बली बोल के दस सकदे आपां भी किवें आपां करिए। एक आपां लाइन पहलां बना लईए, स्ट्रेट लाइन आपां एक कोई बना लैंदे आ, मान लो आ बना ली एनी वेयर, बिल्कुल स्ट्रेट बनाउणी है तां कंट्रोल दब के आपां स्ट्रेट बना ली, इनू आपां इहदी जिहड़ी इहदी जिहड़ी लाइन दी इहदा आह लैफ्ट साइड वाला पॉइंट, तो इधरों आ सर्कल का सेंटर का पॉइंट एक थान एक थान पर आ जाए, तो यदा मतलब फिर आप की कमांड दईए, पोजिशन पर चल जाइए, किहदी पोजिशन है, इहदी पोजिशन, इहनू क्लिक करके, इहनू नहीं जिवें ना इहनू क्लिक करदा तां इह सिलेक्ट हो जाए, हुण मेरा सिलेक्ट डी हो गई, मैं असल च उह लाइन दे उत्ते पूरे क्लिक एग्जैक्टली क्लिक नहीं कर सकिया, दोबारा मैं ट्राई करदा, हुण मैं लाइन दे एग्जैक्टली लाइन दे उपर हाँ, क्लिक किया लाइन सिलेक्ट हो गई, इहदी जिहड़ी पोजिशन है वह मैं की करनी है, तुसीं पहलां नोट किया है ना, उही सेम डी का जिहड़ा हेठला पॉइंट आ वह 188.50003, तो जी यी नॉन प्रपोशनल, हाँ तो यदा जिहड़ा वर्टिकल पॉइंट है 150128, आपां इहनूं अपलाई कर दईए, इहदा आ पॉइंट, इहदा आ पॉइंट उत्थे आ जावे, अपलाई करके देखो, इहदा ओह मैं की कर गया, मैं साइज कर गया, आह की है मैं साइज ते हाँ, साइज ते किवें गया, इत्थे सीगा, अनडू कर दो, मैं पोजिशन ते जाना सी, पोजिशन ते गया, हुण दुबारा ट्राई करदे हां, इहदा आ पॉइंट, इहदा ये पॉइंट कित्थे आवे, दुबारा फिर नंबर बोलियो मैनूं, हाँ जी जी ठीक है, थैंक यू, अगे हेठला पॉइंट 150.128, हाँ 128 जी, हुण मैं अप्लाई करूँगा ताकि वह पॉइंट उत्थों वो लाइन उत्थों इत्थे मूव होगी, इहदी थोड़ी आप वधा सकते हैं लेंथ इधर नूं, इहदी इधर इहदी विथ वधा लैंदे हां, इदा हुण यह लाइन जिहड़ी उपर बनी हुई है ये विच ही समा गई, इत्थे पई है ना, इहदा भी आपां कलर बदल दिंदे हां ताकि दिखे, इहनूं आपां ब्लू कलर बदलने वास्ते इधर जाना है, इतों असं यदा आउटलाइन कलर च कोई होर कलर दे सकते हैं जिहड़ा मर्जी, मैं जस्ट तां कि तां दिख जावे, इहनूं भी रैड कर देने, चलो रैड ओके। हुण इस लाइन का भी उवें इहदा तां चलो आही है, इस पोजिशन तों ही आपां रोटेट करना, रोटेट ते गए, रोटेट का आ पोजिशन दे देंगे कि नहीं आह वाली पोजिशन, इहनूं सैंट राइट साइड तो रोटेट करना, एंगल ऑफ रोटेशन यह आ गया, तो डिग्री 10 डिग्री है, इनू 10 कर दें, अपलाई टू डुप्लीकेट कर दिए, पहला तो अपलाई कर लें, रोटेशन तो ही है ना, ठीक है अपलाई कर दें पहली बार कि फस्ट लाइन तो मिट जाए, यही उपर चल जाए, हूँ आप अपलाई टू डुप्लीकेट कर दें, हर 10-10 डिग्री उत्ते इस तरह यह लाइन बननी शुरू होगी है।
ठीक ते जे अगर इस तरह ही हुण जो तुसी चाहो ऐदां दी चीज़ एक एग्जाम्पल सी इहदे नाल मैं दसना लगाया सी कि आपां जोमैट्रिकली एंगल या पोजिशन दे के कोई चीज़ किवें बनाउणी है। जी आ जिहड़ा स्केल मैं कितों कॉपी करके पेस्ट कीता आ ऐदां दा स्केल मैं चाहूँगा कि तुसी खुद बना के देखो। मैं इहनूं वड्डा करके दिखा देना। दिस टाइप ऑफ स्केल आई वॉन्ट यू टू क्रिएट। ये एक दोनों बहाना मिलेगा कुछ काम करन दा, कुछ प्रैक्टिकल करन दा। तो ये तो है नहीं कि आप वन आ लाइना बार बार लाने, एक ही लाइन लगाई इनू ही कॉपी करिए। हिसाब लगा लेना किमें करना है, किमें करना है। जिहड़ी यूनिट है ना ये MM दे विच इत्थे लिखी हुई है। हुण जो आप इंचज दे विच जाना है तो यूनिट नू आप इंचा दे विच किमें चेंज करिए एक मैं दसदा। आप इनू क्लिक किया ना, एक मिनट जी, मैं किसी थां ते क्लिक नहीं किया, बाहर आ गया। मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट सिलेक्टेड नहीं है पेज ते। आप इतने यूनिट मिलीमीटर लिखी हुई है, इतों असं यूनिट इंचज भी कर सकते हैं। जो इंचज करांगे तो यू विल सी कि जिवें हुण आप इतने एक लाइन बना ली। मान लो मैं एक आता ए टैक्सट हो गया क्लिक, रुको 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 रुको, आप इतने एक लाइन बना ली, बना ली तो यदि जी पोजिशन इंचा च आ गई, इंचा नाल आप सैट कर ली। बाद में फिर अपन सेंटीमीटर चाहिए होने तो करोगे बार क्लिक करोगे। हूँ इतने यूनिट पर आके इंचज की जगह पर सेंटीमीटर भी कर सकते हो, सेंटीमीटर की यूनिट बन गई। यानी यूनिट जो मर्जी तुसी अपने मुताबक आप चेंज करके उही यूनिट उत्थे यूज कर लोगे। पहला डिग्रियां तो डिग्री तो चलो सेम ही रहनी, डिग्री तो डिग्री हुई है ना, बट इन इत्थे आप जिहड़ी ड्राइंग बनाई च आपां नूं इंचां की जरूरत नहीं पई सी। आपां ने कोई हिसाब नहीं लाया कि डी किन्नी चौड़ी करनी है, बस जिन्नी बनगी बनगी। बट ये आपां ने हिसाब लाना कि पूरा 4 इंच दे फुटा बने तो 4 इंच ही होवे, इधरों 10 सेंटीमीटर ही होवे। 10 सेंटीमीटर 4 इंच के बिल्कुल बराबर नहीं है, 4 इंच थोड़ा जहा 10 सेंटीमीटर तो वड्डा आ, देखती ना लाइन इदा ही हो गई बिल्कुल एग्जैक्टली। भी जो आप प्रिंट करिए 1 इंच 1 इंच के बराबर ही हो, 1 सेंटीमीटर 1 सेंटीमीटर के बराबर ही होना। एग्जैक्ट प्रिसीजन के ड्राइंग बनाओगे। आप ट्राई करोगे।